अक्सर देखा होगा सड़कों पर रिक्शे वाले को लोग सीटी बजा के बुलाते हैं, अरे रिक्शे वाले इधर आ। लेकिन कभी देखा है किसी हवाई जहाज को लोग सीटी मार के बुलाएं? एयरपोर्ट पर 2 घंटे पहले जाकर के इंतजार करते हैं लोग। जानते हो क्यों? एक रिक्शा बनने में 1 दिन लगता है, लेकिन एक हवाई जहाज को बनने में 1 साल लगता है। आज अगर बनने में समय लग रहा है ना, घबराओ मत। जिस दिन बन जाओगे ना, लोग ऐसे ही 2 घंटे पहले इंतजार करेंगे आपके समय के लिए। इसीलिए घबराओ मत, बड़ी चीज बनने में समय लगता है।